बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल अली फार्मेसी लाइफ लाइन में। सब व्यूअर्स, हर बायोटिक का हम आपके लिए लेकर आए कफ सिरप। इसमें जो है एविलीफ एक्सट्रैक्ट इस्तेमाल किया गया है और ये जो है आपकी कफ को के लिए बेहतरीन सिरप है। और हम मज़ीद इन्फॉर्मेशन देंगे आपको कि किस तरह इस्तेमाल करना है और कौन कौन सी, जैसे आप में तबीयत डाउन हो, कफ हो, उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दिया करें ताकि आने वाली ऐसी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। सो व्यूअर्स, ये कफ सिरप जो है इसमें लीफ का इस्तेमाल किया गया है ताकि आपके अंदर के जो बैक्टीरिया हैं वो सारे, ये हार्मफुल बैक्टीरिया हमें जो किचकिच करते हैं और हमारे गले में जो है खराश आ जाती है, यानी कि खुश्क हो जाता है, ड्राई हमारा थ्रोट हो जाता है खुश्क, और हमें ऐसा लगता है दस्तक सी हो रही है और बार बार कफ होती है, हमें खुश्क खांसी भी होती है। और कभी बाज़ दफ़ा इत्तेफाक ऐसा होता है कि हमें बलगम में भी खांसी होती है, लेकिन हमारा जो गला है वो ज़्यादा डाउन हो जाता है। ऐसा लगता है बस गरम गरम चीज़ इसमें जाए और बहुत हमें पेन होता है, गले में तकलीफ़ होती है। तो इसके लिए ये बेहतरीन एक सिरप है, कफ सिरप। इसलिए इसमें लीफ का इस्तेमाल किया गया है ताकि आपके जो अंदर के जो किचकिच है या आप सीजनल एलर्जी है जिसकी वजह से आपका गला ख़राब हो गया है, आपको ज़ुकाम वगैरह हो गया है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है हमें ज़ुकाम होने की वजह से हमारे गले अक्सर ख़राब हो जाते हैं। और खुश्क खांसी आजकल विंटर जैसे चल रहा है इस हिसाब से बहुत हो रही है, ठंड की वजह से हमें ठंड लग जाती है, इसकी वजह से हमें जो है चेस्ट इन्फेक्शन भी हो जाता है और खुश्क खांसी हो जाती है। तो इसमें हम इस कफ सिरप का इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि इसमें सूथनेस होती है, हमारे जो है गले को आराम देती है, फ़ौरन रिलीफ देती है और हमें बार बार कफ नहीं होती। अक्सर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम किसी से बात करते हैं तब हमें बार बार कफ हो रही होती है और बहुत शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा होता है। और बात दूसरी ये भी है कि कफ ज़्यादा होने की वजह से हमारे फेफड़ों में, लंग्स में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है। तो बिल्कुल भी परेशान ना हो, इस सिरप का इस्तेमाल करें। इस सिरप के जो है आपने 2 स्पून इस्तेमाल करने हैं। और सीजनल एलर्जी, आपको चेस्ट इन्फेक्शन हो, ज़ुकाम हो और कफ़ हो तो इसके लिए बेस्ट है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून आपने इस्तेमाल करना है। बच्चों के लिए लाजमी है कि आप कम क्वांटिटी में दें, कोई भी सिरप हो या मेडिसन। इसके अलावा जो भी मेडिसन या सिरप इस्तेमाल करें तो डॉक्टर से ज़रूर मालूम किया करें, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई डिजीज़ है, किसी को ब्लड प्रेशर हो या कोई भी इश्यू हो, तो इसलिए पहले डॉक्टर से ज़रूर मालूम करें। इसके अलावा ये इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।